हे गाइस, मुझे यहाँ पे अमेज़ॉन से पार्सल रिसीव हुआ, तो चलो फटाफट अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं आया क्या है। मैंने यहाँ पे नाइट ड्रेस मंगवाई हूँ। सो ये नाइट ड्रेस ना इतना क्यूट है ना कि आपको देखते साथ ही इससे प्यार हो जाएगा। इसमें आपको बहुत सारे प्रिंट मिल जाएंगे, 10-12 प्रिंट्स और मिल जाएंगे, आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लेना। मैंने यहाँ पे ये ऑरेंज प्रिंट में चूज़ की हूँ जो कि काफ़ी अच्छा है। और मैंने ये वाला जो नाइट ड्रेस है ना, मैं हमेशा थोड़ा सा बड़ा लेती हूँ नाइट ड्रेस, ताकि मुझे एकदम कंफर्टेबल सा लगे। सो ये नाइट ड्रेस आप देख सकते हैं, इसका ये टी शर्ट है, काफ़ी प्यारा क्यूट सा इसका प्रिंट है और आपको प्योर कॉटन में मिल जाएगा गाइस। सच में मतलब प्योर कॉटन में। इसका शॉर्ट्स है, शॉर्ट्स में कभी फ़ायदा है कि इसमें आपको 2 पॉकेट मिल जाएगा। लिंक कमेंट बॉक्स में फटाफट जाओ।